क्या आपके किचन या बाथरूम में लगे एग्जॉस्ट फैन से सामान्य से ज़्यादा आवाज़ आती है और आप उससे डिस्टर्ब होते हैं? तो अब ऐसा नहीं होगा। इसे ठीक करने की ट्रिक हम आपको बताने वाले हैं, जिससे झट से तेज आवाज़ बंद हो जाएगी। तो कैसे करें इसे ठीक, चलिए जानते हैं। अक्सर हर एक घरों पर, रसोई पर या फिर बाथरूम में एग्जॉस्ट फैन लगाया ही जाता है और ये आपको ज्यादातर घरों में मिल ही जाएगा। लेकिन ये फैन आफत तब बन जाती है जब यह शोर करने लगता है और इसमें से आवाज आने लगती है। जी हाँ, घरों में लगे एग्जॉस्ट फैन जब पुराने हो जाते हैं तो एक समय के बाद उससे तेज आवाज आने लगती है। ऐसे में कुछ लोग इसे बंद करने लगते हैं या फिर कुछ लोग इसे बदल देते हैं। कुछ लोग इस पर ध्यान भी नहीं देते। पर अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको यहाँ पर कुछ ऐसी ट्रिक्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके जरिए आपका एग्जॉस्ट फैन साइलेंट हो जाएगा, यानी कि आवाज आनी उससे बंद हो जाएगी। किचन में लगे एग्जॉस्ट फैन सबसे ज्यादा गंदगी का शिकार होते हैं, क्योंकि मिर्च, तेल और मसालों की छौंक की वजह से पंखुड़ियों पर यहाँ धूल की मोटी परत जम जाती है। ऐसे में चिकनाई वाली धूल के परत से फैन पर दबाव बढ़ता है और इससे मोटर पर भी असर होने लगता है। फिर एग्जॉस्ट शोर करने लगता है। इसे दूर करने के लिए आपको वाइपिंग करनी होती है, क्योंकि सफाई ही इसका सबसे अच्छा समाधान है। वैसे अगर आपके एग्जॉस्ट फैन की पंखुड़ियों में बिना चिकनाई वाली धूल की परत है तो आप इसे सामान्य डस्टिंग से भी निकाल सकते हैं। इसके लिए आप घर में रखे झाड़ू या डस्टिंग ब्रश की मदद ले सकते हैं और वह आसानी से साफ हो जाएगा। तो अगर एग्जॉस्ट फैन की पंखुड़ियों पर मोटी परत हो जाए और दाग छुड़ाने में काफी दिक्कत हो तो आप अल्कोहल बेस्ड क्लीनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बाजार में आसानी से मिल जाते हैं। इनके इस्तेमाल से मोटी गंदगी भी निकल जाती है और मोटर से दबाव हट जाता है। इससे एग्जॉस्ट फैन शोर करना भी बंद कर देता है। ये क्लीनर 100 रुपए से लेकर 200 रुपए की कीमत में मिल जाते हैं और फैन की चकाचक सफाई कर देते हैं। बाकी एग्जॉस्ट फैन से आवाज आने की दिक्कत सर्विसिंग न होने की वजह से भी होती है। तो अगर काफी दिनों तक मोटर की सर्विसिंग न हुई हो तो इसमें जंग लगने लगता है और मोटर जाम होने की स्थिति में आ जाता है। ऐसे में एग्जॉस्ट फैन से आवाज आने लगती है। इसीलिए आवाज को दूर करने के लिए आपको मोटर की ऑयलिंग और ग्रीसिंग करनी होती है। इससे मोटर फ्री हो जाता है और आवाज नहीं आती। तो अगर अब आपका फैन खराब है तो आप घर पर भी इसे ठीक कर सकते हैं और अगर दिक्कत ज्यादा हो तो मैकेनिक से संपर्क कर सकते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, केबीसी न्यूज। आईवा, जापान का नंबर 1 ब्रांड। टीम इंडिया की शानदार जीत की खुशी पर क्रिकेट प्रेमियों को आईवा का शानदार तोहफा। अब आईवा के साथ उठाएं एशिया कप फाइनल का पूरा लुत्फ। कोई भी पुरानी टीवी लाएं और बदले में मात्र 9,990 रुपए में आईवा का शानदार 32 इंची स्मार्ट एंड्रॉइड टीवी लेकर जाएं। 17,990 रुपए का टीवी मात्र 9,990 रुपए में। आईवा की शानदार सिंथेटिक साउंड के साथ इंस्टॉलेशन भी फ्री। ऐसा ऑफर न कभी देखा, न कभी सुना। 43, 55 और 65 इंच की टीवी पर भी शानदार ऑफर उपलब्ध है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एशिया कप फाइनल यानी कि 17 सितंबर तक। संपर्क करें सती सिक्योरिटी, नियर ऋषि भवन, बड़ा बाजार, कटिहार। फोन नंबर 06452242573। मोबाइल नंबर 9297979709। जल्दी करें, पहले 100 कस्टमर्स के लिए ही ये ऑफर उपलब्ध है। पहले 100 कस्टमर के लिए लकी ड्रॉ भी। आईवा, जापान का नंबर 1 ब्रांड है। अब आखिर ये सब क्यों और कैसे हुआ, चलिए आपको डिटेल में बताते हैं।